Hello students, today our topic is lymphoid organs. Lymphoid organs are of two types. Primary lymphoid organs and secondary lymphoid organs. Lymphoid organs are of two types. पहले क्या है? Primary lymphoid organs and secondary lymphoid organs. Primary lymphoid organs are the organs where lymphocytes, जो lymphocytes हैं, the primary lymphoid organs are the organs where lymphocytes they originate and mature. ठीक, where the lymphocytes originate and mature to become antigen sensitive. कौन से हैं? Primary lymphoid organs are the organs where the lymphocytes they originate and mature to become antigen sensitive. Mature and become antigen sensitive. Secondary lymphoid organs. Secondary lymphoid organs are the organs where they interact, the lymphocytes interact with antigens. Interact with antigens. वो होते हैं secondary lymphoid organ. Means क्या हो गया कि primary lymphoid organs में lymphocytes का origin हो रहा है, वो mature हो रहे हैं, वो antigen sensitive हो रहे हैं. और secondary lymphoid organs में जाकर के वो antigens के साथ interact कर रहे हैं, उनके साथ fight कर रहे हैं और immunity develop कर रहे हैं, immune response दे रहे हैं. इट मीन्स एक तरीके से हम कह सकते हैं कि प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स तो हो गया उनका बर्थ प्लेस, जहां उनका बर्थ हुआ है, जहां पर वो मैच्योर हुए हैं, ग्रो अप हुए हैं. बर्थ प्लेस इज द प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स. एंड वर्क प्लेस मतलब उनका काम क्या है? उनका काम है एंटीजेंस के साथ इंटरेक्ट करना, उनको उनके साथ फाइट करना. तो वो वर्क प्लेस मतलब वो अपना काम कहां जाकर के करेंगे? सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स में जाकर करेंगे. ठीक है, तो प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स आर द बर्थ प्लेस और सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स क्या हो गया उनका? दैट इज द वर्क प्लेस. ठीक है, नाउ देयर आर टू लिम्फॉइड प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स. टू प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स, फर्स्ट इज द बोन मैरो. सॉरी, बोन मैरो एंड सेकेंड थाइमस. थाइमस ये दोनों क्या हैं? दीज आर primary lymphoid organs. In bone marrow, all blood cells they originate in bone marrow along with the lymphocytes. सभी blood cells का origin कहाँ होता है? Bone marrow में होता है. So all the blood cells they originate in bone marrow along with the lymphocytes. Second, the bone marrow provides environment for development and maturation of B lymphocytes. B lymphocytes. Bone marrow provides a micro environment for development and maturation of B lymphocytes. मतलब origin सभी blood cells का होगा, सभी lymphocytes का origin primarily कहाँ होता है? Bone marrow में. लेकिन उनमें से B lymphocytes का development और maturation होता है bone marrow. ठीक है, सेकेंड है हमारा थाइमस. थाइमस इज अ लोब्ड ऑर्गन, एक लोब्ड ऑर्गन है विच इज लोकेटेड नियर हार्ट ब्रेस्ट बोन, जस्ट अबव द ब्रेस्ट बोन नियर द हार्ट प्रेजेंट होता है थाइमस. एंड इट इज लार्ज एट द टाइम ऑफ बर्थ बट इट रिड्यूसेस इन साइज विद एज. जैसे जैसे एज इंक्रीज होती है द साइज ऑफ थाइमस दैट डिक्रीजेस.
and that is the reason that immunity decreases with increasing age. ठीक है. Thymus. Thymus provides the micro environment for development and maturation of T lymphocytes. T lymphocytes. ठीक है. तो T lymphocytes का development और maturation होता है thymus में. Thymus में T lymphocytes. बहुत सिंपल है लर्न करना. Thymus में T lymphocytes का development और maturation होगा और bone marrow में B lymphocytes का development and maturation होगा. और यही function है क्या primary lymphoid organs का, कि development, origin and development of lymphocytes. Clear है. तो ये होगा हमारे क्या primary lymphoid organs. Now come to the secondary lymphoid organs. Secondary lymphoid organs में आते हैं स्प्लीन, लिम्फ नोड्स, एंड लिम्फॉइड टिश्यूज. स्प्लीन, लिम्फ नोड्स, ये सभी किसके पार्ट है सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स के. स्प्लीन इज अ सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन, लिम्फ नोड्स एंड द लिम्फॉइड टिश्यूज. व्हाट इज स्प्लीन? स्प्लीन इज अ बीन शेप्ड ऑर्गन. स्प्लीन इज अ बीन शेप्ड ऑर्गन. एक बीन शेप्ड ऑर्गन होता है विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज ग्रेवयार्ड graveyard of RBCs. It is also called graveyard of RBCs and spleen is also called blood bank because it acts as a reservoir of erythrocytes. ठीक है. स्प्लीन में क्या होता है कि erythrocytes का रिजर्व बना रहता है, reservoir of erythrocytes है ये, इसलिए हम इसे कहते हैं blood bank. और इट इज ऑल्सो द ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसीज. आरबीसीज जब की लाइफ साइकिल, लाइफ स्पैन कंप्लीट हो जाता है तो वो कहां को आकर कंप्लीट होता है, स्प्लीन में आकर के. दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसीज. स्प्लीन फिल्टर्स ब्लड. स्प्लीन क्या करता है? स्प्लीन फिल्टर्स ब्लड एंड ट्रैप्स ऑल ब्लड बॉर्न माइक्रो ऑर्गेनिज्म. अब स्प्लीन का क्या फंक्शन है? द मेन फंक्शन ऑफ स्प्लीन इज टू फिल्टर ब्लड एंड इट ट्रैप्स ऑल ब्लड बॉर्न माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. जितने भी पैथोजेंस, जो भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ब्लड में प्रेजेंट हैं, दे ऑल आर ट्रैप्ड इन स्प्लीन. अब स्प्लीन क्योंकि क्या है, सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स है, इट मीन्स यहां पर जब ये बी लिम्फोसाइट्स और टी लिम्फोसाइट्स का मैच्योरेशन हो जाता है और जब वो एंटीजन सेंसिटिव हो जाते हैं, देन दे पास टू सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स. वो अपने बर्थ प्लेस से अपने वर्क प्लेस पर चले जाते हैं विद द हेल्प ऑफ ब्लड. ठीक है. थ्रू ब्लड दीज बी एंड टी लिम्फोसाइट्स दे रीच टू सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स. अब सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स में जैसे स्प्लीन, तो अब स्प्लीन में हमारे पास बी लिम्फोसाइट्स हैं और टी लिम्फोसाइट्स वहां प्रेजेंट हैं. स्प्लीन क्या करेगा? स्प्लीन फिल्टर्स ब्लड और जितने भी ब्लड के अंदर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट हैं, दे आर ट्रैप्ड बाय स्प्लीन. जब स्प्लीन उनको ट्रैप कर लेगा, देन बी लिम्फोसाइट्स एंड टी लिम्फोसाइट्स उनके अगेंस्ट अपना इम्यून रिस्पॉन्स देंगे, स्पेसिफिक एंटीबॉडीज बनाएंगे और वो एंटीबॉडीज उन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के साथ फाइट करेंगे और उनको किल कर देंगे. इज इट क्लियर? ठीक है. तो स्प्लीन सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन, वहां पर बी लिम्फोसाइट्स, टी लिम्फोसाइट्स प्रेजेंट है, एंटीबॉडीज भी बनती हैं एंड टी लिम्फोसाइट्स दे आल्सो किल पैथोजेंस विद द हेल्प ऑफ फैगोसाइटोसिस. इज इट क्लियर? तो ये हो गया हमारा स्प्लीन. सेकेंड है हमारा लिम्फ नोड्स. लिम्फ नोड्स आर स्मॉल सॉलिड स्ट्रक्चर्स विच आर प्रेजेंट एट डिफरेंट पॉइंट्स इन आर बॉडी अलॉन्ग विद द लिम्फेटिक सिस्टम. लिम्फेटिक सिस्टम हमारी बॉडी में पूरा लिम्फेटिक सिस्टम प्रेजेंट होता है, तो लिम्फेटिक सिस्टम में एट डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट सम स्मॉल स्मॉल सॉलिड स्ट्रक्चर्स आर प्रेजेंट विच आर कॉल्ड एज लिम्फ नोड्स. लिम्फ नोड्स ट्रैप
माइक्रो ऑर्गेनिजम्स फ्रॉम लिम्फ और टिश्यू फ्लूइड. फ्रॉम लिम्फ और टिश्यू फ्लूइड, लिम्फ में या टिश्यू फ्लूइड में जो भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट है, दे आर ट्रैप्ड बाय लिम्फ नोड्स. And these lymph nodes are having B lymphocytes and T lymphocytes, and they will interact with these microorganisms. Clear है? तो blood में जो भी microorganisms हैं, वो उनको कौन trap करता है? Spleen. और lymph में जितने भी microorganisms हैं, they are trapped by lymph nodes. Clear है? Then third, lymphoid tissues. Lymphoid tissues are also present at various sites in our body. The main lymphoid tissues are present in inner lining of tracts, inner lining of certain tracts like respiratory tract, digestive tract and urogenital tract. तो ये जितने भी passages हैं, respiratory tract, digestive tract and urogenital tract, इन सभी की inner lining में, जो mucosal lining होती है इनकी, उनमें ये tissues present होते हैं, lymphoid tissues. और ये lymphoid tissues क्या है? Secondary lymphoid organs हैं. क्या मतलब? सेकेंडरी लिम्फोइड ऑर्गन्स का मतलब है कि इनमें मैच्योर बी लिम्फोसाइट्स और टी लिम्फोसाइट्स यहाँ प्रेजेंट है. तो इन रेस्पिरेटरी ट्रैक्स के थ्रू कोई भी पैथोजन अगर एंटर करेगा, देन दे हैव टू फेस लिम्फोइड टिश्यूज, और लिम्फोइड टिश्यूज में बी और टी लिम्फोसाइट्स वहां प्रेजेंट है, दे विल गिव देयर इम्यून रिस्पॉन्स अगेंस्ट दोज पैथोजन्स और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. इज इट क्लियर? ठीक. देयर इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टर्म, MALT. MALT, MALT, that is mucosa associated lymphoid tissues. The lymphoid tissues which are present in inner lining of these tracts, in tino tracts ki inner lining mein jo tissues present hai, lymphoid tissues, unhe kehte hai MALT, mucosa associated lymphoid tissues. And of the whole lymphoid tissues, 50% of the lymphoid tissues are MALT. ठीक है, टोटल टिश्यूज लिम्फॉइड टिश्यूज में से 50% क्या होते हैं? हमारे MALT होते हैं. तो ये तीनों हो गए हमारे क्या? सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स, स्प्लीन, लिम्फ नोड्स एंड द लिम्फॉइड टिश्यूज, जहां पर क्या करते हैं ये, द टी लिम्फोसाइट्स एंड बी लिम्फोसाइट्स, दे इंटरेक्ट विद एंटीजन. ये है प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स, जहां पर बी और टी लिम्फोसाइट्स बनते हैं और मैच्योर होते हैं. इज इट क्लियर? ठीक है, दिस इज ऑल अबाउट द लिम्फॉइड ऑर्गन्स. थैंक यू.